वेरा वेरा ओ नो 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 भाई नो। जवान चढ़ा रहा है, जवान चढ़ा रहा है, ये जवान चढ़ा रहा है ये हमें। ये बहुत ही जाइंट में है भाई, सबसे बड़ा बछड़ा यही लग रहा है मुझे शाम का। तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, भाई आपका भाई इस वक्त मौजूद है सब्ज़वारी कैटल फार्म के अंदर। सही है, आज ये है कि इनका कलेक्शन थोड़ा कम है। सही है, आप लोग को इनका कलेक्शन भी दिखाता हूँ। सही है, कम कलेक्शन है तो ज़्यादा वीडियो लंबी नहीं करूँगा। सही है, बस रिक्वेस्ट आपसे शुरू में ये करूँगा कि चैनल पे नए हो तो लाइक का ज़रूर कर दिएगा और वीडियो एंड तक देखिएगा। सही है दोस्तों, शुरू करते हैं सब्ज़वारी कैटल फार्म का व्लॉग। ये देखें भाई, यहाँ से शुरू करता हूँ। सही है, क्योंकि काफ़ी हद तक ना खाली पड़ा हुआ है। सही है, देख सकते हैं आप, ओवरव्यू आप लोग को दिखा दूँ। सही है, आपने देखा काफ़ी हद तक खाली पड़ा हुआ है। तो जितने लाइनअप यहाँ खड़े हुए हैं सारे, ये सारे आपको दिखाता हूँ। सही है, पिछली बार आपको याद होगा सब्ज़वारी कैटल फार्म की बछिया ने प्रेशर से रस्सी भी तोड़ ली थी। पुराना व्लॉग उसका पड़ा हुआ होगा, जाकर देखें, वो व्लॉग भी देख लेगा। और आज का 2025 का व्लॉग भी आप लोग को दिखाता हूँ। ये देखें, वो एक बछड़ा लेके आ रहे हैं दूर से, फोकस कर लेता हूँ उसको। ये पार्टीज़ वगैरह आई हुई ना, बाहर खड़ी हुई थी, तो उन्हीं के चक्कर में ज़्यादा अंदर आ गई हूँ। मैंने यहाँ से आके शुरू कर देता हूँ। अच्छी बात नहीं यार, कोई पे एतराज़ करे, बुरा माने, फिर बेकार की बात है ना वो। तो क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ, मारने थोड़ी आया हूँ तुम्हें यार, क्या हुआ। ये देख रहे, ये सारे थक गए, बोले भाई तू अपना व्लॉग बना ले, हम बैठ जाते हैं। थक गए ये लोग। ये लेके जा रहे हैं दूसरा एक और बछड़ा वहाँ दिखाने के लिए। ये देखें भाई, ये है सब्ज़वारी की शान। ओहो, बुल फाइटर, तुम तो लग भी रहे हो बुल फाइटर। बंदा बैठ के सवारी करता है ना, रस्सी पकड़ा हुआ होता है, वो उछल कूद कर रहा होता है बछड़ा, बुल वैसे ही लग रहा है। तो बुल बिल्कुल वैसे सेम टू सेम लग रहा है, उठान वगैरह, चेहरा वगैरह। ओ नो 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 भाई नो, जस्ट किडिंग प्लीज़। ये तो बिल्कुल वैसे ही लग रहा है। और इसकी रस्सी भी देख रहे हैं, ये तो एक ही उसकी ये झटकेगी भाई। दादा तुम चिल करो, दादा तुम छोड़ो, तुम्हारे पास आ भी नहीं रहे हो। नहीं दादा नहीं, तुम्हारे तरफ मैं आ भी नहीं रहा, मैं आगे जा रहा हूँ, तुम चिल करो। तुम देख सकते हैं माशाल्लाह से भाई। हाँ हाँ, ये थोड़ा घबराते भी ना हो, 2 दांतों में भाई, कितना वजूद में माशाल्लाह से, 2 दांतों में यार, ये कितने बड़े वजूद में और 2 दांतों में। होए उठान देखे आप, माशाल्लाह भाई माशाल्लाह। दांत दिखाओ मेरे लल्ला दोबारा, देखे नहीं तो भाई। तुम कहाँ चढ़े वो छोटू, वो देखो तुम कहाँ चढ़े वो। ये देखें भाई, सब्ज़वारी कैटल फार्म, छोटे फेस में, छोटे फेस की बात ही अलग है भाई, ब्यूटी हुस्न। दांत दिखा रहा ना, इसके 2 दांत दिखाता हूँ आपको भाई। क्या होगा, इधर करके मुंह चला ले, उधर करके मुंह चला रहा है, नाराज़ किस बात पे हो रहा है। सारी मारने पे तुले में। अबे भाई कुछ बिगाड़ा है तो बता दो। ये देखें भाई, हाँ हाँ, हुस्ने आ रहा, हुस्ने आ रहा, ज़बरदस्त ज़बरदस्त भाई। फ़ौरन वीडियो बना रहा हूँ कि रुकूंगा नहीं कहीं। सही है, क्योंकि कलेक्शन थोड़ा कम है। सही है, ये देख सकते हो जाइंट, बिग जाइंट। अब बड़े बछड़े आ गए इनके सब्ज़वारी कैटल फार्म के, देख सकते हैं माशाल्लाह माशाल्लाह भाई माशाल्लाह। ओहो, ये देखें माशाल्लाह से भाई माशाल्लाह। हाँ हाँ हाँ, सब्ज़वारी कैटल फार्म, कितने प्यारे लग रहे हैं यार दोनों बैठे हुए। ओ, एक खड़ा हुआ एक बैठा हुआ, ज़बरदस्त। थंबनेल यही लगाऊंगा मैं इसका ना, VIP UTF लिख कर थंबनेल यही लगाऊंगा। आगे सेक्शन में चलते हैं। जवान निकाल के दिखा रहा है, जवान है, जवान चढ़ा रहा है, जवान चढ़ा रहा है, ये जवान चढ़ा रहा है, ये हमें जवान चढ़ा रहे हो। अरे माशाल्लाह माशाल्लाह, ओए होए कितनी बड़ी जवान निकाल रहा है भाई। हाँ हाँ चलो भाई, बहुत हो गया, आगे नुकरे पे चलते हैं भाई। ये खुद फट्टू है, डर क्यों रहा है भाई। कुछ कहा है मैंने, हैं कुछ कहा है मैंने। यहाँ यार जन्नत ऐसा लग रहा है, मज़ा आ रहा है। क्योंकि आपको पता है अब ईद का तीसरा दिन है, ये ईद फ़ौरन गुजरेगी और बकरीद का सीज़न आ जाएगा हमारा। सही है, तो भाई ये शौकीनों के लिए होता है बकरीद। बच्चों ने मना ली ईद है, अब हमारी बारी है भाई। अब चलो भाई, वो आवाज़ लगा रहा है कि वीडियो बनाना नहीं है। हाँ भाई,
बोला वीडियो अंदर जाके नहीं बनाओ भाई, कभी मार मूर दें आपको। देखें भाई बैठा भाई ये देखें भाई, ज़बरदस्त ज़बरदस्त, बहुत अच्छा बच्चा है यार माशाल्लाह से। क्योंकि वो भी भाई एहतियात के तौर पे कह रहा है कि भाई अच्छी बात नहीं है, ये ना हो कि आपके लग लगा जाए। मैंने यार कोई मसला नहीं, ये बहुत ही जाइंट में है भाई, सबसे बड़ा बछड़ा यही लग रहा है मुझे शाम का तो। ज़बरदस्त माशाल्लाह माशाल्लाह। और इत्तेफाक से है भी आंडुओं में, देखें खस्सी भी नहीं है। शाइनिंग देखें कितनी है इसकी, सही है। ये वाला देखें माशाल्लाह, छोटा कितना लग रहा है इसके बारे में देखें, अलग ही देखें वो कैसा लग रहा है। और ये इसका बैग देखें और इसका बैग देखें। किस बात का शोर करो तुम लोग, चलो भाई ले जाओ जल्दी। ये देखें भाई, ये बच्चियाँ इनकी बंधी हुई है सारी सेंटर के अंदर, टोटल बच्चियाँ हैं ये सारी इनकी भैंसें। तो यहाँ जाने का फ़ायदा है नहीं, तो ये वही बता रहा हूँ ना। आज इस बार का इनका कलेक्शन थोड़ा सा कम है, थोड़ा सा क्या बल्कि बहुत ज़्यादा कम है। वरना जब मैं आया था ना, ये भी पूरा लबालब वहाँ तक भरा हुआ था पूरा, और वो भी वहाँ तक भरा हुआ था। थोड़ा करीब से बच्चियाँ भी दिखा दूँ आप लोगों को, सही है दोस्तों। चैनल पे नए हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर लिएगा, ठीक है। देखिए माशाल्लाह बच्चियाँ हैं, ये बच्चियों का कलेक्शन है इनका, ज़बरदस्त। ध्यान दो, ये देखें भाई बच्चियाँ इस बार सेंटर में बांधी हुई हैं सारी बच्चियाँ। ये देखें भाई, ये देखें, ये तो छोटी बच्चियाँ हैं, लेकिन छोटी नहीं, ये बड़े में ही आती हैं क्योंकि फार्म पे खड़ी हुई हैं ये देखें भाई, सारी बेबीज़ लाइनअप हुई हुई। ये देखें कैसे देख रही है ये खड़े हो के, ब्लैक नहीं अब्लैक में है ये माशाल्लाह से, पांडे फेस के अंदर। सही है, वहाँ से हैं सारे गाना गा रहे भाई। इसी ने मुझे बोला था बाबा वहाँ से निकल जाओ। चले भाई, ये पूरा ओवरव्यू है यूडीएफ कैटल फार्म का। वो लोग थक के वहाँ बैठे में टाटा कर रहे हैं। दिलाओगे मुझे, पसंद आ गया मुझे एक। तो ये भाई ये ओवरव्यू था सब्ज़वारी कैटल फार्म का, सही है दोस्तों। तो ये व्लॉग आज यहीं स्टॉप करते हैं, सही है। काफ़ी सारी वीडियो बना ली हैं, काफ़ी सारे फार्म बंद भी हैं। सुरमा वाला भी देखता आ रहा हूँ, अगर इन केस वापसी जाते हुए सुरमा वाला खुला हुआ नज़र आता है तो मैं वहाँ का भी शूट कर लूँगा आप लोगों के लिए। सही है दोस्तों, चैनल पर नए हो तो लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। यही वीडियो स्टॉप करते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, इजाज़त दें अपने भाई को।